Today's inspiration. Keep serving everything without accepting anything in return because the value of service can be only given by God, not by human beings. सेवा सभी की कीजिए लेकिन आशा किसी से मत रखिए क्योंकि सेवा का भाव सिर्फ भगवान दे सकता है, इंसान नहीं। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है भोला प्रसाद और आप देख रहे हैं मेरा YouTube चैनल भोला फिटनेस। आज का जो वीडियो है हिचकी के बारे में, हिचकी क्यों आती है और इसके कैसे रोक सकते हैं, इस बारे में इस वीडियो में चर्चा करूंगा। तब तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए। कुछ पूछना होगा तो आप मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट्स भी कर सकते हैं। ज्यादातर लोगों को लगता है कि हिचकी उन्हें तब आती है जब उन्हें कोई याद कर रहा होता है, लेकिन यह एक सिर्फ तर्क है। साइंटिफिक कारण ये बोलते हैं कि जब गले की कैनल में जब मांसपेशियां सिकुड़ जाती हैं, अनैच्छिक क्रिया करने लगती है, यानी बिना इच्छा के अपने आप मांसपेशियां काम करने लग जाती है, तो इस समय हमारे गले से हिचकी आना शुरू हो जाती है। हिचकी आने के और भी बहुत सारे कारण हैं, तो जानते हैं कि और क्या क्या ऐसी वजह जिसकी वजह से हिचकियां आने लग जाती है। हिचकी आने के और जो कारण है वो ये है, अगर आप ज्यादा खाना खा लेते हो तब आती है हिचकी, या फिर आप जल्दी जल्दी खाना खाते हो तब भी आ सकती है हिचकी, या फिर आप मसालेदार खा रहे हो, या फिर आप एक्साइटेड हो, या फिर आप तनाव में हो। इन सब कारण से भी हिचकी आ सकती है। तो ये थे कारण कि हिचकी आपको क्यों आती है। लोग तर्क देते कि कोई याद कर रहा होता तब हिचकी आती है, ऐसा कुछ भी नहीं है, ये सिर्फ एक तर्क है। कहने का मतलब ये है कि हिचकी तब आती है जब हमारे अंदर इन सब चीजों का बदलाव होता है। अब जानेंगे कि आप इसे कैसे रोक सकते हैं, क्योंकि हिचकी जब आना शुरू होता है तो जल्दी रुकता नहीं है। अगर जब कंटिन्यू हिचकी आ रही है और रुक नहीं रही है तो आपको जल्दी डॉक्टर के पास जाना चाहिए। नॉर्मली आप क्या कर सकते हैं इस बारे में इस वीडियो में बताता हूँ। हिचकी रोकने के लिए जो पहला ट्रिक है वो अपना सकते हैं। आपको अपने सांस को रोककर थोड़ी देर रखना है। इससे कार्बन डाइऑक्साइड एक्टिव बनी रहती है और जो अंदर मांसपेशियों में ऐंठन शुरू हो जाती है जिससे हिचकी आती है वो ठीक होना शुरू हो जाता है, जिससे हिचकी बंद हो सकती है। तो आप ये ट्रिक भी अपना सकते हैं, थोड़ी देर सांस रोककर अपने आप को कंट्रोल करके देख सकते हैं। हिचकी रोकने का जो दूसरा कारण है वो है ठंडा पानी पीना। जब भी आप पानी को निगलते हैं तो ये डायाफ्राम में जाकर के जो मांसपेशियां सिकुड़ जाती है उसे एक्टिव कर देता है, जिसकी वजह से हिचकी आपकी रुक सकती है। हिचकी रोकने का जो अगला ट्रिक है वो है अपने जीभ को बाहर निकालना। ये सुनने में थोड़ा अजीब तो लगेगा लेकिन ये सही है, क्योंकि ये हमारे केंद्र बिंदु होते हैं जीभ, जो कि अगर आप जीभ अपना खींचते हो तो इससे आपके गले की मांसपेशियों में जो खिंचाव होता है इसके कारण भी आपके हिचकी रुक सकती है। तो आप ये भी ट्रिक ट्राई। हिचकी रोकने का जो अगला ट्रिक है वो ये है कि आप किसी आरामदायक जगह पर बैठ जाएं और अपने घुटने को अपने छाती के पास खींच के रखें। इससे क्या होगा कि आपके मसल्स में मांसपेशियों में खिंचाव होगा, तो जो डायाफ्राम का जो मांसपेशी होता है उसकी जो खिंचावट होती है वो भी ठीक हो जाती है, जिसकी वजह से हिचकी शुरू होती है। तो ये भी ट्रिक आप ये थे हिचकी क्यों आता है और हिचकी कैसे रोक सकते हैं। ये सारी बातें मैंने आपको इस वीडियो में बता दी। आप ये चीज़ ट्राई कर सकते हैं। ज़्यादा हो रहा हो तो आपको डॉक्टर के पास जाना चाहिए। थोड़ी बहुत ट्रिक आप अपना सकते हैं घर पर ही। तो ये था हिचकी के बारे में छोटी सी जानकारी। मैं इस वीडियो में आपका बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।